दोस्तों, आज हम बात करेंगे डाबर हनीटस सिरप की, जो खांसी के लिए एक पूर्णतः आयुर्वेदिक औषधि है। इसमें है शहद, तुलसी, मुलेठी और बनफशा जैसे गुणकारी तत्व, जो गले को सुकून दें, कफ को बाहर निकालें और बिना नींद लाए तुरंत राहत पहुंचाएं। सूखी खांसी हो या बलगमी, डाबर हनीटस सिरप सबके लिए सुरक्षित है। बच्चे हों या बड़े, सबको देता है राहत और आराम। 100% हर्बल फार्मूला से बना यह सिरप देता है गले को सुकून, सांस को राहत और खांसी से छुटकारा। अगर आपको ये जानकारी उपयोगी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और DRX कुंज चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।